वाई आई हैव नॉट बीन हेयर बिफोर। कहने को तो मेरे को दिल्ली में रहते हुए 17-18 साल हो चुके हैं, बट मैं यहाँ पे पहले क्यों नहीं आई। वैसे यमुना घाट तो मैं अपनी फ्रेंड के शूट में हेल्प कराने के लिए आई थी, बट द प्लेस इज मैजेस्टिक। अगर तुम्हारा भी जिंदगी से हो चुका है और तुम्हारे भी दिमाग की बात हो चुकी है तो यहाँ पे आओ यार।